और लातेहार जिला के महुआ डांड प्रखंड अंतर्गत नेतरहाट विद्यालय में झारखंड प्रदेश का ख्याति प्राप्त आवासीय विद्यालय नेतरहाट विद्यालय ने अपनी बहुआयामी क्रियाकलाप में आज एक और आयाम कृषि की आधुनिक तकनीक जल कृषि हाइड्रोपोनिक्स को अपने में जोड़ा। इंटर विज्ञान द्वितीय वर्ष की दिवा छात्र नयका नंदनी ने पर्वत के आज विशेष सम्मेलन में जल कृषि का भविष्य विषय पर मॉडल सहित एक सेमिनार प्रस्तुत किया। This is considered as one of the seven wonders. Let's understand the mechanism. Here, there is a water source out here. It is not very clear, but there is a location back to the water body. So this is this particular mechanism.